लेट्स गो। क्या लग रहा है आपको, अब कहाँ जा रहे हैं? अभी मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, आपको रास्ते में बताते हैं। अभी बाहर तलहा मेरा वेट कर रहा है, इससे पहले कि मैं और लेट हो जाऊँ, बाद में गालियाँ पड़े। अभी जाना चाहिए। और ये आ गए हैं जी दो बशिंदे जिनका मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कब से। करीबन मुझे 1 घंटा हो गया है, ये मुझे गोली करा के पता नहीं कहाँ निकल गए थे। और एक ये जो है दूसरा बशिंदा, उन्होंने इनकी वजह से लाइट भी बंद कर दी उन्होंने। और ये लाइट वापस। इकट्ठे हो जाने बाजू जैसे निकाल लेंगे अपना। पीछे हो ना शहरी। शहरी क्या सीट नंबर है? सीट नंबर क्या शहरी? यही है बस। बस ठीक है, यही है अपनी सीट्स। एक मिनट ना ऐसे पीछे हो ना। आप उनके साथ जाना चाहिए। बुकिंग कराई थी। हाँ हाँ भाई तलहा, कैसा फील कर रहे हो? मैं फील कर रहा हूँ यार, रात हो जाएगी, बत्ती बंद हो जाएगी गाइस, और फिर हम सो जाएंगे। सुबह हो सकता है कि आपका फेवरेट यूट्यूबर आपको सीधा नाम ले। कितने चलें? ये अभी हमने लिया है सामान। अभी आपको पता तो चल ही गया होगा मैं कहीं जा रहा हूँ, तो अभी हम जा रहे हैं। अभी मैं बताता हूँ कि हम जा कहाँ रहे हैं। अभी भाई से ज़रा थोड़े से पैसे वापस ले लें। रश चेक करें यहाँ पे। तो गाइस सीन कुछ ऐसा कि हम जा रहे हैं मरी। मौसम बहुत ही कमाल है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्नो फॉलिंग हो रही है। तो हमारा अचानक प्लान बना मेरा 2 दोस्तों के साथ। अभी हम वहाँ जा रहे हैं। अभी तो ट्रेन पे हैं, 12:30 बजे ट्रेन चलेगी। बाकी आपको साथ साथ अपडेट करते रहेंगे। स्टे ट्यून्ड विद अस। इसने आगे मार्गला जाना है, उधर राशि बड़ा है। अभी जलालत शुरू हो गई है। गाड़ी वाले ने अड्डे से पहले ही उतार दिया। अभी मैं मरी में है, ठीक है। स्नो काफ़ी पड़ी हुई है आगे। अभी पैदल चल के जाना पड़ेगा ऊपर। मेरे पीछे पीछे 2 मोटे आ रहे हैं। देखना आज स्मार्ट हो जाएंगे। दोनों स्मार्ट होंगे आज। चवला हमारी। ओके तलहा भाई कैसा लग रहा है? ठंड कैसी है? क्या ओ देखें, ट्रैफिक जाम थी। ड्राइवर सही पीट रहा था। फिलहाल हमें उतार के चला गया। यहाँ पे चलना ही बहुत मुश्किल है भाई, पाँव बहुत स्लिप हो रहे हैं। बाकी अभी आपको वहाँ पे जाके अपडेट करते हैं। मार रोड पे पहुँचने वाले हैं, वहाँ पे जाके रूम वगैरह लेते हैं। कितना स्पीड रास्ता। अभी हम जा रहे हैं माल। रास्ता बहुत ही कुछ डेंजरस किस्म का यार भाई इधर उधर यार।
वो देखें जी, वो हमारा एक बंदा जिसकी बस हो गई है, वो इधर ये शारिफ साहब की भी बस हुई, मेरी बस हुई है। और इधर कैरी डब्बे की भी बस हो गई। चल आइया यार आजा आजा, तेरा इंतजार कर रहे हैं, आइया। ओ तेरी खैर, वो इधर पानी सी यार सारा। शरी आजा आजा आजा, ऊपर जा रहे हैं, और ऊपर जाके करते हैं, आजा। 5 मिनट का रास्ता रह गया बस, आजा आजा। तलहा साहब कह रहे हैं शूट करें, इधर पाँव स्लिप हो रहे हैं। तलहा साहब अपनी पई हुई है, ऊपर से रास्ता इतना गंदा, इतना स्टीप रास्ता है ये। कहाँ से हम चले, वो नीचे से अभी भी बंदे खड़े नज़र आ रहे हैं और वो तलहा भाई भी जब भागते आ रहे हैं, इनकी बात हुई बड़ी है। अभी हम ऊपर जाके ना रूम वगैरह लेके उसमें सामान वगैरह रखेंगे, थोड़ा रेस्ट करेंगे। रेस्ट वगैरह करने के बाद फिर नाश्ता करेंगे, फिर हम आगे निकलेंगे। अभी मोबाइल वगैरह भी चार्ज करना, मोबाइल की चार्जिंग बिल्कुल लो है, बंद होने वाला है। वेदर क्या कमाल है। फाइनली गाइस, अब हम किसी मरी में कोई है रेस्टोरेंट। हाँ, पसीना नहीं है भाईजान, ये नमी है। अभी हमने नाश्ता कर दिया, ऑर्डर भी नाश्ता आता है, फिर हम देखते हैं आगे कहाँ पे जाना है। फाइनली नाश्ता आ चुका है। ये देखें जी, चाय के साथ वो हलवा खाएंगे, और ये इस बंदे ने ऑर्डर किया चाय के साथ हलवा। थैंक यू सो मच कि कुछ लगते थे पंजाबी बोल। कितनी ठंडी हवा पड़ी हुई यार। अभी सूरज निकलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर भी ना अभी हम गाइस नाश्ता करके निकले हैं, पेट भर के नाश्ता कर लिया। अब हम यहाँ पे रूम ढूंढेंगे, रूम ढूंढ के सामान वगैरह उसमें रखेंगे। उसके बाद हमारा क्या प्लान है, पटियाला जाना है, ठीक है। अभी यहाँ से हम गाड़ी लेंगे, पटियाला जाएंगे, वहाँ पे चेयर लिफ्ट्स पे बैठेंगे और पूरा एंजॉय करेंगे वहाँ पे। उसके बाद आगे देखते हैं क्या करेंगे। भाई 3 साल हो गए हैं। हाँ भाई, अभी हम जा रहे हैं पटियाला, गाड़ी हमने ले ली है। यहाँ पे ट्रैफिक जाम सीन कुछ ऐसे हैं। अब देखो यहाँ पे कितनी देर में निकलते हैं यहाँ से। ये भाई तो पूरे पैक होके बैठे हुए हैं फुल इंजॉय के बोल, ग्लव्स भी पहन लिए अभी से, बाकी अभी आपको फाइनली यहाँ पे मरी में स्नो फॉलिंग स्टार्ट हो गई है, जिसका हमें वेट था। और अभी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ स्नो फॉलिंग के। देखें सामने विंड पे, ऐसे तो पता नहीं चलेगा, लेकिन अभी बाहर निकलेंगे तो आपको बताएंगे। पहले सुबह बारिश हो रही थी हल्की हल्की, अभी स्नो फॉलिंग स्टार्ट हो रही है। अभी यहाँ पटियाला जा रहे हैं, पटियाला जाके फिर आपको वहाँ पे थोड़ा सा अपडेट करते हैं, चेयर लिफ्ट वगैरह पे बैठते हैं।
फाइनली गाइस हम पटियाला पहुंच चुके हैं। यहाँ पे बारिश हो रही है, मरी में बहुत ज़्यादा स्नो फॉलिंग थी, वहाँ पे हम रुक नहीं सके क्योंकि हमने यहाँ पे जाना था। अभी चेयर लिफ्ट पे जाके देखते हैं क्या सीन है। अभी यहाँ से काफ़ी चलना पड़ेगा आगे को, देखते हैं पीछे सारा ये देखें काफ़ी बारिश हो रही है यहाँ पे। ठीक है, हमने तो जैकेट पहन लिया वाटर प्रूफ। तो जालमों का टिकट घर इतना दूर है, टिकट घर इतना दूर है, नीचे से बंदा पैदल ही ऊपर पहुँच जाएगा। पूरे 6 घंटे लगा के ऊपर आए हैं और यहाँ पे रश देखें। ओह, अब यहाँ पे खड़े होकर लाइन में टिकट लेनी पड़ेगी। शारिफ साहब जाओ टिकट लो, शक्ल देखें इसकी, जा टिकट ले। ओ गाइस, यहाँ पे लाइन चेक करें, ये यहाँ पे फुल लंबी लाइन, वो आगे से टर्न लेके इतना लंबा रश है लिफ्ट पे। अभी टिकट्स हमने ले ली हैं। ये सारे आउट ऑफ सिटी वाले हैं, इतनी लंबी वापसी होती है वाले जाएंगे तो घंटा यहाँ पे लगेगा। उसके बाद हम जाएंगे आगे। ऊपर बहुत तेज है, बहुत ज़्यादा। गाइस क्या व्यू, अभी हम बैठने लगे हैं। मैंगो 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 ऊपर से नीचे का, ओह माय गॉड क्या चला। ओए रहने दे यार, ऊपर से स्लो फॉलिंग एंजॉय करो यार, कितना नीचे कर दो। स्लो फॉलिंग। ओए मुझे नीचे तार कसम से मेरी याद नहीं हुई। ओए रोको इसे, रोको, मैंने नीचे उतरना है। गाइस नीचे व्यू देखें, मजाक अपनी जगह, व्यू अपनी जगह, कमाल की स्नो फॉलिंग और बारिश, और हम भीगते हुए जा रहे हैं। अब हम इसे करने लगे हैं नीचे। अल्लाह हाफिज। सो गाइस अभी क्या तरह, यू आर एंजॉयिंग अ लॉट। Yeah man, just look at Oh my God, what a view! And snow falling is digardam. मेरी पैंट और जैकेट पूरी गीली। We are in Murray and snow falling is digardam. Oh my God, look at the cabins. हाँ भाई, उतना की सीन है। अच्छा यार गाइस अभी हम आए हैं ऊपर, इतनी ज़्यादा स्नो की रास्ते में। अभी हमने लिया चाय और चिप्स, ये पीने लगे हैं। अभी पी के कैबन कार बंद हो गई है, अभी हम दोबारा नीचे जाएंगे। अभी तो हाथ सुनो में पर हाथ गर्म कर रहे हैं। सो गाइस सीन कुछ ऐसे हैं कि पटियाला चेयर लिफ्ट, सिर्फ चेयर लिफ्ट पे बैठ के वापस आ गए, कैबन कार पे बैठे नहीं है। इतनी ज़्यादा स्नो फॉलिंग है, जो से ये ड्राइवर अंकल हमें बार बार कही जा रहे थे आ जाओ रास्ते बंद हो जाने, और टू बी ऑनेस्ट आगे रास्ते बंद हो ही गए हैं तकरीबन। आगे नज़र ही कुछ नहीं आ रहा। ठीक है,
और अभी हम वापस पिंडी जा रहे हैं। मरी में रहने का कोई सीन ही नहीं है भाई, वहाँ पे इतने ज़्यादा रेंट है, 18,000 20,000 रुपया पर नाइट का एक मांग रहे हैं। और अभी हम जा रहे हैं पिंडी, पिंडी जाके रहेंगे वहाँ पे, फिर सुबह पिंडी में घूमेंगे, आपको साथ साथ दिखाएंगे भी। अभी तो हम जाके मिलते हैं आपको। बहुत बुरी हालत है, सारे जिस्म कपड़े हर चीज़ भीगी पड़ी है, पाँव सुन्न हुए पड़े हैं। बैटरी निकाल के दोबारा डालो। और गाड़ी वाला रोक के चला गया और बाहर इतनी स्नो फॉलिंग हो रही है, चेक करें, कमाल। अब तो वीडियो बना रहे मेरा बाहरों दरवाज़ा खुलना है सर, अंदरों दरवाज़ा भी नहीं खुलना। चलो यार थोड़ी पकड़ा जान दे चलो छोड़नी नहीं है, छोड़नी नहीं है। हाँ भाई, क्या हाल है आप लोगों की? थैंक यू खान साहब। बहुत ठंड है यार। हाँ, ये भी ले लें। बहुत बुरा हाल है यार। अभी पहुंचे हैं यहाँ पे फैज़ाबाद में, यहाँ से टैक्सी ली है, अभी हम जा रहे हैं गुरुद्वारे का वहाँ पे जाके घर में। जिंदगी में कभी भी कोशिश करेंगे इस मौसम में कहाँ जाए। क्या बोल रहे हैं खान साहब? मैं कुछ नहीं बोल रहा। बोले बोले, कोई नहीं, टेंशन फ्री होके बोले। मैं भाई यूट्यूबर हूँ मैं, टेंशन नहीं लेनी इस चीज़ की। मैं भाई से कह रहा हूँ कभी भी इस मौसम में कहाँ जाए भाई। अच्छा, ना घूमे इस मौसम में। नहीं भाई, ये उनकी पोजीशन क्या करें। हाँ, लोरियाँ है ना, ये हाल तो होना ही था। तो भाईजान अंकल कह रहे हैं जी कि इस मौसम में मरी जाना ही नहीं चाहिए था। अभी फ़िलहाल हम घूम फिर के आए हैं, जाके थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, खाएँ पिएंगे। She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart cover. ये देखें, शेफ़ सलमान साहब पिज़्ज़ा मेकर। बहुत अच्छा पिज़्ज़ा बनाया माशाल्लाह। ये तो भी टेस्ट करके पता चलेगा। कितने पीस करूँ? जितने मर्जी कर दो। 8 ही कर दो। 8 पीस कर दो। क्या करते? स्टैंडर्ड पीस 8 स्टैंडर्ड 8। हाँ तो फिर 8 ही करो। मतलब दूसरी ट्रिप पकड़ा, ये ले जा सुपर बैट पकड़ो, पहुँच बुला ओ जी, हमारा पिज़्ज़ा आ गया। आजा शारिफ, आ जाओ, आजा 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 तलहा। तो गाइस अभी हम आ रहा हूँ। अभी हम पहुँचे हैं पिंडी, यहाँ पे हम पिज़्ज़ा पार्टी करने लगे हैं। पिज़्ज़ा पार्टी खा पी के अभी फिर हम सो जाएंगे। आपसे सुबह मुलाकात होगी। अभी इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।